2 साल हो गए। 2 साल पहले मैंने व्लॉगिंग शुरू की। कुछ वीडियोस बनी, पर मेरी कहानी शुरू होने से पहले ही रुक गई। इतनी रात को मैं यही सोच रहा हूँ कि काश उस दिन मैंने हार न माना होता तो मेरी कहानी आज कुछ और ही होती। लेकिन अब मुझे समझ आ गया है, काश से कहानी नहीं बदलती, फैसलों से बदलती है। और मैंने डिसाइड कर लिया है कि कल से मैं व्लॉग्स बनाऊँगा। पूरी रात मैंने कंटेंट क्रिएशन, स्टोरी टेलिंग, स्क्रिप्टिंग इन सब पे रिसर्च किया। सो मैं तुम्हें कल मिलता हूँ अपनी कहानी के साथ।